बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पुश स्टार्ट है गाड़ी। हाथ हटाना। ये ले, गाड़ी अब परफेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह, और कोई मिसिंग नहीं है अभी, और गाड़ी ओके हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। सही है अभी। ये देखें स्टिल खड़ी है आरपीएम। अभी बैटरी के लगा के छोड़े चार्ज है कि नहीं। अस्सलाम वालेकुम। ये है संताफी 2015 मॉडल, और इसका इशू ये था कि ये जो कॉइल है ना, ये वाली कॉइल काम नहीं कर रही थी, करंट का कोड आ रहा था, और इसका फिर कंप्यूटर जो है पूरा चेंज करना पड़ा, क्योंकि इसका जो कंप्यूटर लगा हुआ था ना वो इसका अपना नहीं लगा हुआ था, और इसकी एक कॉइल का अगर फॉल्ट आ जाए तो कंप्यूटर पूरा चेंज करना पड़ता है। और फिर पीछे वाली कॉइलें भी चेंज कर रहे हैं, इसके प्लग भी चेंज कर रहे हैं, और इंटेक खोलना पड़ा। इंटेक के ये बोल्ट होते हैं 1 2 3 4 5 6 7 बोल्ट, और एक बोल्ट होता है यहाँ पीछे एक बोल्ट होता है। तो टोटल बॉडी अलग करनी पड़ती है, नहीं करनी तो उसके आप ग्रिप उतार दें या तो पाइप खोल लें। और ये प्लग और कॉइलें भी चेंज कर रहे हैं, और कंप्यूटर चेंज करने के बाद इसका प्रोग्राम करना पड़ा पूरा ज़ीरो करके। ऑनलाइन प्रोग्राम होता है इसका। हुंडई संताफी, ये 2015 मॉडल, 2015 या 2013 एक ही है। 6 सिलेंडर गाड़ी है। तो इसका इंटेक खोला है, और फिर इसके कॉइल वगैरह चेंज करेंगे, प्लग भी चेंज करेंगे। तो इंशाल्लाह गाड़ी अभी कंप्यूटर चेंज करने के बाद भी हल्की हल्की मिसिंग है ना, और कोड किसी कॉइल का नहीं आ रहा था, अब कोड ठीक हो गए थे इसमें। तो अब सिर्फ कॉइलें खोली हैं। ये कॉइलों की हालत देख रहे हो आप, ये कॉइलों की हालत है। ये 2 कॉइल तो ख़राब हुए हैं इसके, एक कॉइल ये कुछ बेहतर है। इसके देखें ये प्लग कैसे प्लग हुआ है, हालत देखें इनकी। कोई कौन सी नस्ल का लगाया, कोई कौन सी नस्ल का लगाया। और ये प्लग नए लेके आए हैं ओरिजिनल। ये हमारे यूसुफ रहमान साहब हैं उस्ताद, तो प्लग नए लगा रहे हैं। कोयलें भी 3 नई लेके आए हैं, वो लगा इसलिए नए लगा रहे हैं कि तलाजे की बैक साइड है। तीनों इसलिए नए लगा रहे हैं क्योंकि बार बार इनटेक मैनिफोल्ड खोलने की ज़रूरत ना पड़े। और इसका इशू ये था कि इसकी एक कॉइल ख़राब थी, एक कॉइल में पल्स नहीं आ रहे थे। कंप्यूटर का कोड था, कंप्यूटर चेंज किया है। कंप्यूटर 4000 रियाल का तकरीबन मंगाया है ऑनलाइन, और फिर इसका प्रोग्राम भी ऑनलाइन हुआ है। अब ये कॉइलें और प्लग लगाने के बाद चेक करते हैं गाड़ी क्या करती है, क्योंकि कंप्यूटर लगाने के बाद भी हल्की सी मिसिंग थी, तो इसलिए हमने ये कॉइलें भी चेंज कर दिया। ये जनाब इंटेक फिट कर रहे हैं, इंटेक मैनिफोल्ड। ख़ास बात का ख्याल रखिएगा कि कोई पाइप वगैरह टूटे ना। अगर एयर का कोई पाइप टूट गया गाड़ी फिर मिसिंग करेगी। तो ये हमारे उस्ताद मोहतरम लगे हुए हैं। हुंडई संताफी 2015 मॉडल, 15 14 13 एक ही है। खराब हो पड़ा। ये फिटिंग हो गई है सब। अब गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करते हैं क्या कहती है गाड़ी। चेक करते हैं। लगा वो तार लगा। देख स्पार्क कितना कर रहे हैं। उसमें शॉर्टेज भी है। फुल टाइट नहीं करना अभी, सिर्फ बस वो चेक करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पुश स्टार्ट है गाड़ी। हाथ हटाना। ये ले, गाड़ी अब परफेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह, और कोई मिसिंग नहीं है अभी, और
गाड़ी ओके हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। सही है अभी। आइए ये देखें स्टिल खड़ी है आरपीएम। अभी बैटरी के वेल लगा के छोड़े, चार्ज है कि नहीं?